पापियों के पाप धोए गंगा मैया, गंगा का पाप से क्या संबंध। और फिर ऐसे ही हमारे पाप गंगा लेती रही, उसके लिए तो नरक में भी जगह नहीं मिलेगी। और फिर पाप करने में बुराई कहाँ रही, बस गंगा तक आने जाने का रास्ता। और जो गंगा के किनारे रह रहे हैं उनका तो कहना ही क्या साहब, इसे समझ लेना चाहिए। आपने गंगा पुत्र भीष्म की स्थिति देखी। पाप अगर हम करते हैं तो पश्चाताप पर हमारा अधिकार नहीं, और अनजाने में पाप हो तो पश्चाताप कर लेना चाहिए, उसमें कोई समस्या नहीं।